एक तोते ने सेब के पेड़ पर घोंसला बनाया और अपने बच्चों के साथ रहने लगा। कुछ दिनों बाद एक कबूतर ने भी उसी पेड़ पर घोंसला बनाया और अंडे दिए। एक दिन तोता दाना लेने गया। उसके जाते ही तेज बारिश शुरू हो गई। कबूतर ने देखा कि तोते के बच्चे खतरे में हैं, तो उसने अपने पंख फैलाकर उनकी रक्षा की। इसी दौरान तेज हवा से कबूतर के सारे अंडे गिरकर टूट गए। जब तोता वापस आया तो कबूतर रोने लगा, क्योंकि अभी तक किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं